हेलो दोस्तों, जोहार पोल्ट्री यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जोहार पोल्ट्री चैनल उन फार्मर्स के लिए है जो खुद से फार्मिंग कर रहे हैं और या करना चाह रहे हैं, लेकिन अभी कोरोना वायरस के बाद से जो पोल्ट्री फार्मर हैं वो या फार्मिंग कहिए तो बहुत ख़राब दौर से गुजर रहा है। बाज़ार में सेल नहीं है, फार्मर को सही से कमाई हो नहीं पा रहा है। तो जो एक आम पोल्ट्री फार्मर है जो खुद से काम करते हैं उनके लिए बहुत ख़राब है। कम से कम रेट में बेचते हैं और कोरोना के बाद एक सेल्फ पोल्ट्री फार्मर के लिए डबल मंदी आ गया है। वो कैसे, मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि माल का डिमांड कम है, रेट मिल नहीं पा रहा है। बड़ी बड़ी कंपनी जो है वो आ गए हैं और एक छोटा फार्मर्स को सही से कमाई हो नहीं रहा है। इसका कारण ये है कि बड़ी बड़ी कंपनी के साथ एक फार्मर्स को खड़ा होना पड़ रहा है, काहे कि बाज़ार में रेट मिल नहीं पा रहा है। कंपनी जिस समय नो प्रॉफिट नो लॉस में माल बेचती है, उस समय एक सेल्फ पोल्ट्री फार्मर को उस रेट में घाटे में जाता है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि एक बड़ी कंपनी जो है उसका खुद का फीड है, खुद का दाना है, खुद का चूजा है, और एक आम पोल्ट्री फार्मर्स बाज़ार से फीड खरीदता है, बाज़ार से दाना खरीदता है, बाज़ार से चूजा खरीदता है। तो वो फार्मर्स जो है वो कैसे कंपनी के साथ खड़ा हो, ये मैं बताना चाह रहा हूँ। और जैसे मान के चलिए एक फार्मर्स का कॉस्टिंग 80 रुपये है और एक फार्मर्स का लागत अगर 90 रुपया आ गया, तो वो उसको 80 रुपये कैसे लाए, वो सब मैं बताने के लिए आज बैठा हूँ। काहे कि अगर वो फार्मर्स जो खुद से फार्मिंग कर रहा है, अगर वो कंपनी का कॉस्टिंग के मुताबिक अगर अपना कॉस्टिंग को ना ला पाए तो वो घाटे में जाएगा और उसको कमाई नहीं होगा। तो वो कैसे होगा, वो मैं बता रहा हूँ। फार्मिंग के लिए सबसे मेन चीज़ है चूजा, दाना और मैनेजमेंट। ये तीनों चीज़ अगर आप सही से कर पाते हैं तो भी फार्मिंग लाइन में आप टिक पाएंगे, और नहीं तब नहीं टिक पाएंगे। काहे कि फार्मिंग में बड़ी बड़ी कंपनी है, उनके पास पैसा बहुत सारा है, लेकिन एक आम पोल्ट्री फार्मर जो एक पूंजी से काम करता है वो कैसे करे और उसका कॉस्टिंग कैसे कम से कम हो, वो मैं बताने के लिए इस चैनल को खोला हूँ। और एक आम पोल्ट्री फार्मर्स भी बड़ी बड़ी कंपनी के मुताबिक कैसे अपना कॉस्टिंग को उनके मुताबिक या उनसे कम कैसे लाए, वो मैं बताना चाह रहा हूँ। तो सुनिए, सबसे पहला चीज़ फीड। पोल्ट्री फार्मिंग में फीड सबसे मेन रोल अदा करता है। और फीड जो है, एक आम पोल्ट्री फार्मर फीड बाज़ार से खरीदता है और बाज़ार में वो फीड खरीदें जिसका से ग्रोथ बेहतर से बेहतर आए। एक पोल्ट्री फार्मर जाता है बाज़ार में फीड खरीदने के लिए, कोई सोचता है कि नहीं 100 रुपये महंगा लूँगा तो वो मुझे बेहतर है, 100 रुपये, कोई सोचता है 100 रुपये सस्ता लूँगा। फीड आप वही खरीदें जिससे ग्रोथ बेहतर से बेहतर आए। वो अगर आप सही फीड खरीदेंगे और सही मैनेजमेंट के साथ खिलाएंगे और ग्रोथ आपका सही आएगा, तो 2-4 रुपये तो आप ऐसे भी ग्रोथ से बचा सकते हैं। और दूसरा चीज़ चिक्स। चिक्स जब आप खरीद रहे हैं, अच्छा ब्रांड का खरीदें और नामी चिक्स खरीदें। काहे कि अच्छा ब्रांड का अगर आप चिक्स खरीदते हैं और बढ़िया चिक्स होगा, मोटिलिटी कम होगा, और मोटिलिटी कम होगा, मैं तो सजेस्ट करूँगा कि जो भी आप चिक्स खरीदे, को भी चिक्स खरीदे और अच्छा ब्रांड का खरीदे, वो आपके लिए बेहतर होगा। और दूसरा चीज़ है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट वो आपके अंडर है। अगर आप फार्मिंग कर रहे हैं, खुद से फार्मिंग कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपका स्टाफ आपके काम कर रहा है तो आप प्रॉपर तौर पे निगरानी रखें कि मेरा मैनेजमेंट सही है, नहीं सही है। काहे कि पोल्ट्री फार्मिंग मैनेजमेंट का धंधा है। अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हैं और पोल्ट्री फार्मिंग में अगर आपका मैनेजमेंट सही नहीं होगा, फार्म में बीमारी आएगा, एफसीआर सही नहीं आएगा, मोर्टलिटी होगा, आप घाटे में जाएंगे। ये छोटी छोटी बातें अगर आप ध्यान में रखते हैं और आप
हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपका जो बर्ड है वो सही से फीड ले रहा है, नहीं ले रहा है, बीमार है, नहीं है। बीमारी अगर हो तो आप उसको इग्नोर ना करें। 2-4 बर्ड भी मरता है तो एक फार्मर सोचता है 2 पीस मरा है, जाने दो। लेकिन आज 2 पीस मरा है, कल 4 होगा, 6 होगा, 10 होगा। अगर बर्ड बगैर बीमारी का, बगैर कारण का नहीं मरता है। लेकिन अगर आपका बर्ड अगर मर रहा है, 2-4 मरे, आप उसको जांच करने का खुद से कोशिश करें, डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपका बर्ड बीमार नहीं होगा तो मरेगा नहीं। और 1-2 बर्ड भी अगर आपका मरे, आप अलर्ट रहिए और बढ़िया से उसका जांच कीजिए और जिस कारण से हो रहा है उस कारण को आप दूर करने का कोशिश कीजिए। मोटिलिटी कम होगा, आपका कमाई बढ़ेगा। ठीक है। और अगर आपको किसी चीज़ का सवाल हो, कोई और चीज़ अगर आप जानना चाहते हैं, कमेंट ज़रूर करें। कमेंट कीजिएगा, कमेंट का रिप्लाई मैं दूंगा। कहे कि मेरा उद्देश्य है कि हर एक जो है फार्मर्स जो खुद से फार्मिंग कर रहे हैं वो भी बाज़ार में बने रहे, कंपनी भी अपना माल बेचे, एक पोल्ट्री फार्मर भी अपना माल बेचे, पोल्ट्री फार्मर्स भी अपना माल बेचे और सब कमाएं। कहे कि एक आम पोल्ट्री फार्मर भी बाज़ार में टिका रहे, कंपनी भी अपना माल बेचे। और मेरा उद्देश्य है कि जैसे कंपनी का कॉस्टिंग जिस तरह आता है और एक कंपनी जिस तरह कमा रहा है, उस तरह एक आम पोल्ट्री फार्मर्स भी कैसे कमाएं, इसीलिए मैंने ये चैनल खोला है। इसलिए अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग कर रहे हैं और या करना चाह रहे हैं तो इस चैनल के साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। और किसी प्रकार का सवाल हो कमेंट ज़रूर करें, कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट का रिप्लाई दूंगा। और मेरा उद्देश्य है कि हर एक फार्मर जो खुद से फार्मिंग कर रहे हैं वो फार्मर बाज़ार में टिके और अपना कमाई करे, यही मेरा उद्देश्य है। बाकी अगले बार नए मुद्दे के साथ, नए वीडियो के साथ मैं फिर हाजिर